We're also joined by Mahesh Verma, leader BJP, and Nitin Tyagi, spokesperson for the Aam Aadmi Party. Now, gentlemen, the need to change the names of places has acquired an urgency in India that seems to be pointing to something more than the expediency of easy pronunciation. I want to go to you first, please, Mahesh Verma. Since the BJP came to power in 2014, a renaming spree in Delhi and BJP-ruled states like UP have fueled much controversy and debate. Your first thoughts? ऐसा कुछ नहीं है. हमने उस चीज को हमेशा जस्टिफाई किया. रीनेम अगर हम करने की बात करते हैं, इससे किसी तरह से कोई सेकुलरिज्म या इस्लाम खतरे में पड़ जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं. जिसको हमेशा लेकर एक हो हल्ला हंगामा किया जाता है कि बीजेपी के लोग या बीजेपी के राज्यों में, बीजेपी रूलिंग जो स्टेट्स हैं उसमें अगर हम कोई ऐसी चीज करते हैं, निश्चित रूप से उससे एक चीज और पता भी चलता है. जैसे बख्तियारपुर नाम है, अगर एक बिहार में एक जगह है जो एक जंगल था, बड़ा खूंखार था, उसने मतलब लाखों लाखों लोग को मारा, उसके नाम से आज भी स्टेशन. तो इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं. जो चीज आज आदेश गुप्ता जी, जो हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने जो एक लेटर लिखा, उसको अगर किसी तरह से आप देखें तो उसमें किसी तरह से ना सेकुलरिज्म को खतरा है ना इस्लाम को खतरा है. हाँ, इवन कि उनके लिखने से उन्होंने जो चीज सजेस्ट किया है वो एक इंस्पायरिंग, आप कह सकते हो कि एक इंस्पायरिंग एफर्ट्स हो सकते हैं. उससे एक मोटिवेशन मिलेगा महाराणा प्रताप से को कौन नहीं जानना और समझना चाहेगा. शिवाजी के नाम से अगर कुछ हो तो उससे हमारी नई पीढ़ी को, एक कैपिटल है इंडिया का दिल्ली, जहां पे इस तरह के रोड्स होंगे, जहां पे इस तरह से लोगों के नाम दिखाई देंगे, आखिर में उनके कंट्रीब्यूशन तो समझ में भी आते हैं जिनके नाम उन्होंने प्रपोज किए. अबुल कलाम आजाद का नाम अगर उन्होंने प्रपोज किया है तो उसमें क्या गलत किया है? महर्षि वाल्मीकि का नाम उन्होंने प्रपोज किया है तो क्या गलत किया है? चंद्रशेखर आजाद के नाम से अगर इस देश में अगर रोड हो शाहजहां के नाम के बजाय, या बाबर के बजाय जो है बोस के नाम से हो, तो इसमें क्या गलत है? ये तो अच्छी बात है कि अगर कोई चीज हम उस कुछ नया इनोवेटिव अच्छे विचार लेकर आए जो हमें कहीं ना कहीं इंस्पायर करे, हमारे नई पीढ़ी को, नई जनरेशन को एक नया ताकत मिलती हो, उससे नया इंस्पिरेशन मिलता हो, ये तो अच्छी बात है. इसको कहीं अप्रिसिएट करना चाहिए. और ना इससे इस्लाम खतरे में, और इस्लाम जो है शाहजहां रोड के नाम से हटा देने से अगर इस्लाम खतरे में पड़ जाएगा और सेकुलरिज्म खतरे में पड़ जाएगा तो इससे बड़ी विडंबना इस देश में और इस्लाम के लिए और क्या हो सकता है? Right, BJP's Mahesh Verma there asserting that this is not a threat to secularism. I just want to bring in Nitin Tyagi of the AAP here. Nitin Tyagi, do you think this is an attempt to whitewash history? I think it is an attempt to create controversy, and BJP seems to be thriving on controversy. BJP itself has done nothing in Delhi. They have done nothing for Delhi except creating controversies and trying to stop the development of Delhi. Adesh Gupta himself, he is a councillor of a constituency, has done nothing for the constituency, has nothing to show what he has done in his own constituency. While they are trying to create some kind of controversy, it's okay. The names that they have proposed are fantastic names. I have no issues with the names, and they are absolutely inspiring names. But we have so many flyovers, so many underpasses, new roads, new ring roads, bypasses and everything coming up in Delhi, and we can absolutely have these names for those. But why do we want to try and create a controversy unnecessarily when everything is going quite forward in Delhi? I do not understand this. And the only thing that BJP has been trying to do, because they have done nothing, they were going to lose the elections in MCD, they postponed the elections, and now they are trying to stoke every kind of communal fire, hatred fire, controversial fire in Delhi so that they can gain some votes. I think they are going to fail again. And this is what they have been trying to do. If you can actually see it happening in your own program right now, nobody talked about any ki Islam khatre mein or anything. But Mr. Verma, he started off with ki Islam khatre mein nahi padega. Nobody is talking about that. Nobody is talking about all these things. Why? Because he had prepared that kind of line. So he came up with that kind of line and he started off on himself ki Islam khatre mein hai. So ye controversy create karne ke liye bhi channel pe aate hain. ये सोच के आए थे इसके बारे में. अभी तक तो किसी ने इस्लाम खतरे की बात ही नहीं करी थी, ना आपने करी थी ना मैंने करी थी. तो पर वर्मा जी क्योंकि प्रिपेयर करके आए थे, ये कोर्स के बाहर आपने पूछ लिया, सिलेबस के बाहर, तो वही जो पढ़ के आए थे, ही स्टार्टेड आंसरिंग दैट ओनली. बट लेट मी टेल यू, देयर इज नो पॉइंट इन क्रिएटिंग अ कंट्रोवर्सी.
And I think we should talk about development. We should talk about how to do good for the people who have elected us, whether they have elected Aam Aadmi Party people or they have elected BJP people, whether it's MP or MLA or a councillor. We should all work instead of creating controversies. Right, Mahesh Sharma, your rebuttal there. And do you see a fundamental issue with such name changes that appear to sort of tinker with history? No. ऐसा कुछ हम सोच के, ऐसा कुछ मानकर, ऐसी किसी चीज को ध्यान में रख के या इस तरह का कोई प्रोजेक्शन या प्लानिंग के साथ हम ना आते हैं, ना बताते हैं, ना जताते हैं। जैसे कि नितिन जी की पार्टी है, भगत सिंह जी का नाम जो है सुबह से शाम तक चुनाव से पहले पंजाब में लेती रही, उनके नाम के फोटो लगाती रही, बाबा साहब अम्बेडकर के नाम से फोटो लगाती रही, बाबा साहब के नाम से स्टेडियम में जो है म्यूजिकल नाइट कराती रही। तो इस तरह का ये एक ड्रामा, एक दिखावा वो नहीं होना चाहिए कभी। ये आप जो है ऐसा प्रयास अगर आप भी करते तो हम स्वागत करते नितिन जी आपका। आप केजरीवाल जी, अरविंद केजरीवाल जी ऐसे अगर लेटर कहीं लिखे होते कि भगत सिंह जी के नाम से कुछ कोई रोड हो जाना चाहिए, कोई उनके नाम से स्मारक बन जाना चाहिए, बाबा साहब के नाम से कुछ ऐसा होना चाहिए, तो ये स्वागत योग्य कदम है। लेकिन आप ऐसा नहीं करते हैं। अगर हम करते हैं तो कम से कम हमारा स्वागत करिए, उसको एक राजनीतिक नजरिए से मत देखिए। और राजनीतिक सोच जो है आपकी गलत हो सकती है, हमारी नहीं है। हम जो करते हैं उसमें कहीं ना कहीं एक इंस्पिरेशन होता है, लोगों को उससे फायदा हो सकता है। कोई किसी चीज पे हम चोट नहीं पहुंचाते हैं, हम सिर्फ सत्ता के खातिर राजनीति में नहीं आए हैं। हमारा जो एक मकसद है उसको आप अगर कहीं किसी दिन आप बैठ के सोचेंगे, समझेंगे और देखेंगे तो उसमें हम कहीं दीनदयाल जी को सामने रख के बात करते हैं, हम कहीं उसमें एकात्म मानववाद को सामने रख के बात करते हैं, आप केजरीवाल जी को रख के बात करते हैं। ये बुनियादी फर्क है जो आप कह रहे हैं ना। मैं ये ये आपके वर्मा जी बोला, आपके इसी फर्क के ऊपर बात करना चाह रहा था। नहीं, मैंने बोला नहीं, प्लीज आप कीजिए। आप इतने मतलब लर्नेड व्यक्ति हैं, आपके बीच में मैं बोलूं, मेरी बात खत्म हो जाए, मेरी बात खत्म हो उसके बाद आप बोलिए। आपको जो जो आपको मेरे ऊपर एलिगेशन चस्पा करना है, जो भी चीज आपको समझ में आता आप कहिए, उससे मुझे कोई गुरेज नहीं है। लेकिन सवाल यह है नितिन जी कि इस देश में अगर इस तरह के प्रयास होते हैं, जिसको आपने अभी सराहा भी, आपने कहा भी कि उसके ऊपर आपको ये आपत्ति नहीं है, लेकिन मैं ये जरूर आपसे कहूंगा, मैं आपसे ये एक्सपेक्ट करूंगा, अरविंद केजरीवाल जी से एक्सपेक्ट करूंगा कि वो भी कुछ इस तरह के प्रयास करें जिससे कि इस देश की युवा पीढ़ी को एक इंस्पिरेशन मिले। इस तरह की सोच रखनी चाहिए। इस देश में अगर रोड कहीं होंगे, स्मारक उस नाम से होंगे, बच्चे पूछेंगे अपने पेरेंट्स से कि ये भगत सिंह जी कौन है, ये चंद्रशेखर आजाद कौन है, रामप्रसाद बिस्मिल के नाम से रोड क्यों नहीं है, सुखदेव के नाम से रोड क्यों नहीं है। ये दिल्ली सरकार कर सकती थी, पीडब्ल्यूडी जो रोड्स हैं उनके ऊपर ये लगा सकती थी, लेकिन आम सब के नाम है वर्मा जी, इन सब के नाम है। आप लोग दिल्ली के ऊपर ध्यान दोगे तो आपको पता रहेगा कि इन सब के नाम है। मैं पूछना चाह रहा हूँ, अरे आई एम प्रीटी हैप्पी, बोस के नाम से कौन सा रोड है वर्मा जी? मुझे तो लगा कि आप कुछ दिन बाद गांधी, महात्मा गांधी के नाम के रोड का नाम नाथुराम गॉड से ना रख दें। देखिए अब यही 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 कर सकते हो आप लोग भी, केपेबल ऑफ दैट, और उसी तरफ आप लोग बढ़ भी रहे हो। बस अब आपने ना इतने सारे जो है कहीं सामने बन रहे हैं, इतने फ्लाईओवर बन रहे हैं, वहां पे आप नाम प्रपोज करते जाओ, हम नाम रखते हैं। आपका गुबार, आपकी सोच, आपकी समाज, ये है आपका राजनीतिक दिल्ली में काम नहीं करना चाहते। आप लोग दिल्ली की जनता के लिए कोई काम नहीं करना चाहते। आप लोग सिर्फ कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट करना चाहते हो, आप लोग सिर्फ बुलडोजर चलाना चाहते हो, लोगों को धमकाना चाहते हो। कानून का बुलडोजर है। एज ऑन टुडे बीजेपी लीडर्स आर गोइंग टू इंडिविजुअल हाउसेस इन दिल्ली, एवरी सिंगल हाउस, दे आर गोइंग कानून का बुलडोजर है, बुलडोजर नहीं है। दिस इज व्हाट दे आर डूइंग। इंस्टेड ऑफ डूइंग ऑल दिस थिंग, आई थिंक यू शुड कॉन्सेंट्रेट ऑन डेवलपमेंट। यू शुड नॉट ट्राई एंड थ्रेटन पीपल, वन, यू शुड नॉट ट्राई एंड क्रिएट कॉन्ट्रोवर्सी ऑन। बहुत अच्छा सवाल आपने, right, gentlemen, I'm going to have to stop you there. I'm sorry, I beg your pardon. Mahesh Sharma ji, I'm just going to pick up on what you said. I want to ask you one thing though. Would you agree that city should be renamed only if the people of that particular place desire to be? देखिए कैपिटल है और यहाँ पे अगर हम इस तरह की चीजों को सोचते हैं और करते हैं तो निश्चित रूप से इसका कहीं ना कहीं एक पूरे देश में मैसेज जाता है। और इसको अगर करना बुरी बात है तो वो बताए ना कि क्यों बुरी है, क्या इसका कारण है। कारण बताने वाले बहुत आपको जो है सरल तरीके से बता देंगे कि एक
मुस्लिम नेम था इसलिए हटाया। अरे उस मुस्लिम नेम से उनका कंट्रीब्यूशन क्या है, शाहजहां का कंट्रीब्यूशन क्या है, बाबर का कंट्रीब्यूशन क्या है, अकबर का कंट्रीब्यूशन क्या है, चंद्रशेखर आजाद का कंट्रीब्यूशन समझ में आता है, शहीद भगत सिंह का कंट्रीब्यूशन समझ में आता है, चंद्रशेखर आजाद का, रामप्रसाद बिस्मिल का, महर्षि वाल्मीकि का। मैं कह रहा हूं कि ये जो है हमारे लिए एक इंस्पिरेशन है, इनसे हम कुछ ना कुछ सीखते हैं और समझते हैं। आप मुझे बता दीजिए कि कोई ऐसी चीज जो कि शाहजहां के वजह से हम पाए। इस देश में शेरशाह सूरी मार्ग है, शेरशाह सूरी को हम याद रखते हैं क्योंकि शेरशाह सूरी ने इस देश को सड़क दिया, ग्रैंड ट्रंक रोड दिया, तो उनके नाम से अगर कुछ होगा तो वो कहीं ना कहीं हमें समझ में आता है, वो एक हमारे मोटिवेशन इंस्पिरेशन का एक सेंटर बन सकता है। लेकिन इस तरह की चीजें जो हमें कहीं ना कहीं ये लगता है कि यार हम किस चीज के लिए, लोग पूछते हैं क्या है, शाहजहां एक थे, उन्होंने ताजमहल बनवाया, वो मुमताज महल बनवाया, उन्होंने ये किया, उन्होंने ये किया, सब ये इस तरह की चीजों को अब इसको इस्लाम से जोड़ के और उसको जस्टिफाई करना और फिर वोट ना घट खसक जाए कहीं। पहले तो आपको याद दिला दूं, जिस लाल किले पे खड़े होकर प्रधानमंत्री जी भाषण देते ना इतना लंबा लंबा और मन की बात कहते हैं और झंडे पे आते हैं, वो भी शाहजहां का दिया हुआ है, वो याद कराना चाहता था इसलिए याद करा दिया। बट हैविंग सेड दैट, जहां पे लोग रहते हैं, द पीपल हु लिव देयर, दे शुड बी आस्क्ड एंड दे शुड बी गिवन द राइट टू नेम द रोड और देयर ओपिनियन शुड बी टेकन। Gentlemen, I'm afraid I'm completely out of time on this discussion. I beg your pardon. He should talk to the people in his constituency, and he should ask them what the constituency people want him to do as a councillor. He's not doing anything over there. Gentlemen, I'm afraid I'm completely out of time on this discussion. Thank you so much for investing your time with us.